अगर बारिश का पानी मीठा होता है तो समुद्र का पानी खारा क्यों है? असल में जब बारिश होती है तो पानी पहाड़ों और जमीन से बहते हुए बहुत छोटे छोटे मिनरल्स और सॉल्ट अपने साथ ले जाता है। ये नदियों के जरिए समुद्र तक पहुंचते रहते हैं, लेकिन समुद्र का पानी सिर्फ भाप बनकर उड़ता है, नमक वहीं रह जाता है। लाखों सालों से यही प्रक्रिया चल रही है, इसलिए समुद्र का पानी इतना खारा हो गया। अब बताइए, क्या आप समुद्र का पानी पी सकते हैं?